गुड मॉर्निंग स्टूडेंट। देखिए आज हमारी डेट क्या है, 8 जून 2020। डे है हमारा मंडे। सब्जेक्ट है हमारा इंग्लिश का। आज डे हमारा इंग्लिश का है। तो आज हम पढ़ेंगे द वोवेल साउंड ऑफ ओ। प्रीवियस क्लास में आपने ई और आई का पढ़ा था, तो अब हम पढ़ेंगे ओ। ओ की फोनिक साउंड होती है ओ। यहाँ पे देखिए ओ लिखा है, ओ की फोनिक साउंड होती है ओ। और मैंने आपको फोनिक साउंड पढ़ा दिया है। आई होप आपने लर्न भी किया होगा। तो देखिए ओ में हमने जी को ऐड किया। जी की फोनिक साउंड होती है ग, और ओ की फोनिक साउंड होती है ओ, और जी की होती है ग। तो क्या बना? ऑग। क्या बना? ऑग। तो अब देखिए यहाँ पे ओ और जी लिखा है। अब हम इसमें एफ को ऐड करेंगे तो क्या बना? फॉ। एफ ओ जी, फॉ। इसके बाद है देखिए ओ जी लिखा है, फिर हमने इसमें एच को ऐड किया तो क्या बना? हॉक। इसी तरह है, और देख लीजिए डी ओ जी, डॉग। एल ओ जी, लॉ। तो ये ओ और जी का आपने देखा। इसी तरह कुछ और वर्ड हैं, जैसे डी। डी की फोनिक साउंड होती है हमारे ड, ओ और डी है। तो अब हम इसमें पी को ऐड करेंगे तो क्या बना? पॉड। क्या बना? पी ओ डी, पॉड। अब देखिए यहाँ पे ओ और डी लिखा है, तो अब हम यहाँ पे जी को ऐड करेंगे तो क्या बना? ओ डी से ऑड, और जी को जब ऐड कर लिया तो क्या बना? गॉड। जी ओ डी, गॉड। इसी तरह देखिए ओ में ही हमने वाई को जो है वाई की फोनिक साउंड होती है ए, और हम अब इसमें ओ को ऐड कर रहे हैं। तो ओ और वाई ये दोनों ऐड हुए तो क्या बना? ऑय। क्या बना? ऑय। अब देखिए यहाँ पे लिखा है ओ वाई। तो अब हम यहाँ पे बी को ऐड करते हैं। देखिए क्या बन रहा है? बी ओ वाई। क्या बना? बॉय। बी ओ वाई, बॉय। इसी तरह कुछ वर्ड और हैं, ये देखिए यहाँ पे लिखा है, जैसे हमने जे को ऐड किया। ओ और वाई में हमने किसे ऐड किया? जे को। क्या बना? जॉय। क्या बना? जॉय। अब हमने ओ और वाई में किसे ऐड किया? टी को। क्या बना? टॉय। टी ओ वाई, टॉय। अब हमने यहाँ पे सी को ऐड किया। सी ओ वाई। क्या बना? क्वै। सी ओ वाई, क्वै। अब देखिए जैसे कि यहाँ पे हमने वाई लिया था, इसी तरह अब हम टी ले लेते हैं, पी। यहाँ पे बन गया हमारा पी। अब हमने ओ में जो है पी को जब ऐड कर लिया तो क्या बना? ऑप। क्या बना? ओ। पी की फोनिक साउंड क्या होती है? पा। तो क्या बना? ऑप। तो अब हम कुछ तो वर्ड पढ़ते हैं। देखिए यहाँ पे हमने लिखा है ओ पी, तो हमने इसमें टी को ऐड कर लिया। टी को ऐड किया तो देखिए यहाँ पे ओ और यहाँ पे पी है, और हमने टी को ऐड किया। किसे ऐड किया? टी को। क्या बना? टॉप। टॉप कैसे लिखेंगे? देखिए टी ओ पी। क्या बना? टॉप। अब देखिए यहाँ पे ओ और पी लिखा है। अब हम इसमें ऐड कर रहे हैं एच को। एच ओ पी। क्या बना? हॉप। एच ओ पी। क्या बना? हॉप। कैसे लिखेंगे? एच ओ पी, हॉप। ओके बच्चों, आपको ये ओ
वॉवेल ओ साउंड समझ में आया होगा। अब इसी तरह हम पढ़ते हैं यू का। अब देखिए यू, यू की फोनिक साउंड क्या होती है? अ। यू की फोनिक साउंड क्या होती है? अ। अब देखिए हमने यहाँ पे लिखा है यू, यू की फोनिक साउंड होती है अ, और जब हम इसमें टी को ऐड करते हैं तो क्या बनता है? अट। अ ट अट। क्या बना? अ ट अट। अब अट से बनने वाले कुछ वर्ड हम पढ़ रहे हैं। देखिए जैसे यहाँ पे यू और टी लिखा है अ ट, अब हम इसमें बी को ऐड कर रहे हैं। बी यू टी, क्या बना? बट। अ ट अट। और जब बी को हमने ऐड किया तो बी की फोनिक साउंड क्या होती है? ब। तो क्या बना? ब बी यू टी, बट। अब हमने एच को ऐड किया, एच यू टी हट, एच यू टी हट। इसी तरह आर, आर यू टी रट, आर यू टी रट। अब हमने सी को ऐड किया, सी यू टी, क्या बना? कट। अ ट अट। और जब सी को ऐड कर लिया तो क्या बना? कट, सी यू टी कट। एन, एन यू टी नट। अ ट अट। और जब हमने एन को ऐड किया तो एन की फोनिक साउंड क्या होती है? न। तो नट, एन यू टी न अ ट नट, एन यू टी नट। और इसी तरह है। अब हम यहाँ पे ऐड कर रहे हैं जैसे एल, एल यू टी ल ट लट। एल की फोनिक साउंड क्या होती है? ल। ल, ये देखिए ल। तो एल यू टी, यू टी से हमारा क्या बन रहा है? अट। और एल जब हमने इसमें ऐड किया तो क्या बना? ल अ ट लट। इसी तरह देखिए यहाँ पे हमने, जैसे मैंने आपको समझाया कि यू में हमने टी को ऐड किया था तो यू टी से बनने वाले वर्ड थे। अब हमने इसमें एन को ऐड किया है। यू में हमने किसे ऐड किया है? एन को। तो क्या है हमारा? अ न, क्योंकि फोनिक साउंड होती है अ प्लस न। एन, एन की फोनिक साउंड क्या होती है? न। तो क्या बना? अ न, अन। अब अन में हम जैसे देखिए यहाँ पे हमने एफ, अ न से क्या बना? अ न। यू से अ, एन से न, अन। तो जब हमने इसमें एफ को हमने इसमें ऐड कर लिया तो क्या बना? फन। एफ की फोनिक साउंड क्या होती है? फ। एफ यू एन, फन। जी हमने ऐड कर लिया, क्या बना? जी यू एन से क्या बना? गन। जी की फोनिक साउंड क्या होती है? ग। और यू और एन में हमने जब जी को ऐड किया तो क्या बना? ग अ न, गन। ग जी यू एन, ग न, गन। आर, आर यू एन, आर की फोनिक साउंड क्या होती है? र। र अ न, रन। आर यू एन, रन, अन। देखिए मैंने बताया है आपको ऊपर की अ यू और एन न, अन। तो जब आर को हमने इसमें ऐड किया तो क्या बना? र। र रन, आर यू एन, रन। इसी तरह जैसे एस को हमने ऐड किया, क्या बना? एस यू एन,
सन। और देखिए जैसे है बी, BUN बन, BUN बन। और देख लेते हैं, जैसे यहाँ पे है N, NUN नन, NUN नन। अगेन दोबारा से समझाती हूँ आपको। देखिए U और N है। देखिए हमारी फोनिक साउंड, द साउंड ऑफ वोवेल, हमारा वोवेल क्या है U, हमारा वोवेल क्या है U। यहाँ से ओ से समझते हैं, हमारा वोवेल क्या है O, ओ की फोनिक साउंड होती है O। तो यहाँ देखिए O, हमारा वोवेल है O, और O में हमने G को ऐड किया तो क्या बना ऑग, ऑग। ऑग की ये जो वर्ड हैं जैसे FOG फॉग, HOG हॉग, DOG डॉग, LOG लॉग, ऐसे इसी तरह हमने ओ को हमने ओ में हमने डी को ऐड कर लिया तो डी से बनने वाले वर्ड देखिए POD पॉड, GOD गॉड। इसी तरह ओ साउंड में ही वोवेल ओ में ही हमने वाई को ऐड किया तो क्या बना BOY बॉय, JOY जॉय, TOY टॉय, COY क्वाय। ऐसे इसी तरह ओ में ही हमने पी को ऐड किया है, देखिए तो क्या बना हमारा ऑप, तो TOP टॉप, HOP हॉप। इसी तरह अब हमारा ये वोवेल है यू की फोनिक साउंड होती है अ, तो यू में हमने टी को ऐड किया तो क्या बना अट। तो अट से बनने वाले वर्ड आप देख रहे हैं BUT बट, HUT हट, RUT रट, CUT कट, NUT नट और LUT लट। और जब फिर यू में हमने एन को ऐड किया तो क्या बना हमारा यू और एन को जब हम ऐड कर लेंगे तो क्या बनेगा अन। देखिए मैंने ऊपर भी लिख दिया है अन, अन। तो अन में हमने एफ को ऐड किया तो क्या बना FU या एन फन, GUN गन, RUN रन, SUN सन, BUN बन, NUN नन। बेटा ये टॉपिक हमारा क्लियर हो गया है वोवेल्स का। और अब जो है आगे हमारा चलेगा थर्ड चैप्टर। तो आई होप आप लोगों को ये बहुत ही अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा कि हमारे वोवेल्स होते हैं 5 में AEIOU। वोवेल्स होते हैं हमारे कितने 5 में AEIOU। तो मैंने आपको 5 वोवेल्स के वर्ड बता दिए हैं। तो अब आज का हमारा होमवर्क है राइट एंड लर्न साउंड ऑफ वोवेल O एंड U। आपको O साउंड के ये वर्ड लिखने हैं आपको अपनी कॉपी में, और U साउंड के भी वर्ड आपको 5 अपनी कॉपी में लिखने हैं। सुंदर, एकदम क्लियर होना चाहिए। ओके, थैंक यू, हैव ए नाइस डे।